लंबे अंतराल के बाद पश्चिमी राजस्थान में आखिरकार मेघों ने दस्तक दी। धूल भरी आंधी के पीछे जो बादल भी आए, उम्मीद है बारिश भी होगी। खूबसूरत चारों तरफ नज़ारा देख सकते हैं आप। ये बादल और रेत का गुब्बारा जो मिक्स है, लोग घरों की ओर जाते हुए। वंदे मातरम।